السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تباغزوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تناجشوا كونوا عباد الله إخوانا أو كما قال عليه الصلاة والتسليم ہر قسم کی تعریف بڑائی اور بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے ہمیں اور آپ کو آج کے اس بزم میں یا اس پروگرام میں شرکت کرنے کا موقع اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے۔ بعدہ بے شبہ درود و سلام کا تحفہ نازل ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتِ گرامی پر، جن کے نقش قدم پر چلنا ہمارے لیے ضروری اور لازمی ہے۔ میرے بھائیوں، میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے سورہ نساء کی ایک آیت کی ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اور حدیث کریمہ کی ایک بڑی ہی عظیم حدیث جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ بنیادی باتیں بیان فرمائی ہیں۔ اس مناسبت سے آج کا موضوع ہے حسد کی آگ۔ حسد ایک بیماری ہے، حسد ایک بیماری ہے جو بڑی ہی عظیم بیماری ہے، جو دل اور سوچ کی بیماری ہے۔ ٹھیک ہے، دل سے اور سوچ سے اس کا کنکشن ہے۔ حسد کہتے کسے ہیں، حسد کن کن چیزوں کے اوپر ہوتے رہتے ہیں، اور آدمی کیسے کیسے چیزوں میں جا کے حسد کے اندر گر جاتا ہے، پڑ جاتا ہے، وہ جاننا بہت ضروری ہے۔ ورنہ یاد رکھیے، حسد کی وجہ سے کتنے سارے گھر، کتنے سارے لوگ اور کتنے سارے تنظیمیں، کتنے سارے گھروں کے اندر باپ بیٹے میں، میاں بیوی میں، یا اسی طریقے سے ساس اور بہو میں بڑے عظیم گہرائی میں جا کے پہنچ جاتے ہیں۔ اور وجہ کیا ہے؟ حسد۔ تو حسد یقیناً ایک آگ ہے
اور اگر یوں کہا جائے کہ اس سے بھی خطرناک ہے تو یقیناً اسے بھی خطرناک ہے۔ آگ ایک مرتبہ کسی انسان کو جلا کر کے خاک بنا دیتی ہے کہ نہیں؟ آگ ایک مرتبہ کسی انسان کو جلا کر کے خاک بنا دیتے ہیں، خاکستر میں ملا دیتے ہیں۔ لیکن حسد ایک ایسی آگ ہے جو انسان کو بار بار جلنا پڑتا ہے۔ حسد ایک ایسی آگ ہے جو ایک انسان کو، ایک معاشرے میں رہنے والے مرد کو، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ خواتین ہو، بار بار جلنا پڑتا ہے۔ بڑی سنگین ہے، بڑا خطرناک ہے۔ میرے بھائیوں، میرے اسلامی ساتھیوں، اس لیے حسد اسلامی معاشرے کے اندر، شریعت اسلام کے اندر حرام ہے، بچنا ضروری ہے، بہت بڑا گناہ ہے اور اس سے اجتناب کرنا ضروری ہے۔ آئیے ہم چلتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید کے اندر یہ پیغام دیا ہے کہ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی، وہ حسد اس لیے کرتے ہیں، اس کی حسد اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل میں سے کچھ عطا کر رکھا ہے، اپنے فضل میں سے کچھ دے رکھا ہے، اسی لیے حسد کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، حسد مال میں، حسد دکان میں، حسد بڑی بڑی عمارت میں، حسد اچھا لباس میں، حسد کمائی میں، حسد خوبصورتی میں، حسد تیری اور میری میں، یہ تمام چیزوں کے اوپر حسد ہوتے ہیں، حسد کرتے ہیں۔ جی، اب مثال کے طور پر آپ لے لیجئے کہ کوئی بھی آدمی، کوئی بھی انسان ایک کوئی اچھی گھڑی لگا لیتا ہے، گھڑی، واچ، گھڑی کس کو؟ واچ۔ اب ایک سامنے والا انسان حسد کرتا ہے، ارے یہ اتنی اچھی گھڑی لگا لیا، اتنی اچھی گھڑی کہاں سے لا لیا، یہ کہاں سے منگا لیا؟ حسد۔ کیا کرتے؟ حسد۔ ایک آدمی سوچئے ذرا، حسد کن کن چیزوں پر اور کیسے کیسے نقطوں پر حسد ہو جاتے ہیں اور کرتے ہیں۔ ایک آدمی ایک اچھی سواری پر گھومتا ہے، الحمدللہ اللہ رب العالمین نے مال و متاع دیا ہے، مال و متاع دیا ہے، اس مال کے ذریعے سے ایک آدمی اچھی سواری پہ گھومتا ہے، ایک اچھا کار پہ گھومتا ہے۔ اب سامنے والا کیا کرتا ہے؟ حسد کرتا ہے، ارے یہ اتنی اچھی گاڑی میں گھوم رہا ہے، میں زمانے سے کما رہا ہوں، میں زمانے سے سب کچھ کر رہا ہوں، میرے پاس کچھ نہیں۔ حسد۔ کیا کرتے ہیں؟ حسد۔ ایک آدمی اسی طریقے سے ایک اچھا سا گھر بنا لیتا ہے، اپنی محنتوں سے، اپنی کوششوں سے، یا یوں کہیے کہ اپنی مقدر سے، اپنی قسمت سے، اپنی مقدر سے ایک آدمی اچھا سا گھر بنا لیتا ہے۔ اب دوسرا آدمی کیا کرتا ہے؟ اس کے مخالفین، یہ کیسے گھر بنا لیا، یہ کیسے گھر بنا لیا، میں بھی نوکری کرتا ہوں، وہ بھی نوکری کرتا ہے، میں بھی جو کام کرتا ہوں وہ بھی وہ کام کرتا ہے، یہ کیسے گھر بنا لیا۔ میرے بھائیوں، اس طریقے سے آدمی حسد کرنا شروع کر دیتا ہے۔ حسد گھر میں، حسد۔ اسی طریقے سے ایک آدمی اگر کوئی اچھا لباس پہنتا ہے، اچھا لباس کے اوپر بھی حسد کرتا ہے آدمی، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، ہمارا لباس تو اس طریقے سے ہے، اس کا لباس اس طریقے سے ہے، تو گویا کہ لباس کے اوپر بھی آدمی حسد کرتا ہے، لباس کے اوپر، اچھا کپڑا پہننے کے اوپر، ساری چیزوں میں حسد۔ میرے بھائیو، اگر کوئی آدمی اچھا کھانا کھاتا ہے اور سامنے والا مخالفین اگر ہیں تو اس کے کھانے پر بھی حسد کرتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے، یہ اچھا اچھا کھانا ڈیلی کھاتا ہے، ارے ہم اتنے ساری کوششیں کرتے ہیں،
हमारे पास वो मयसर नहीं है, हमारे लिए वो चीज़ दस्तियाब नहीं है। क्यों? हसद। मेरे भाइयों, घर पर, खाने पर, कपड़े पर, लिबास पर, अच्छी शू पर, और इसी तरीके से दुनिया के रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारने के ऊपर भी हसद करता है। क्या ये सही है? क्या इस तरीके से हसद कर सकते हैं? क्या इस तरीके की हसद करना जायज़ है? मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, ला हसद इल्ला फी इस्नैन, दो चीज़ों के सिवा किसी के ऊपर हसद करना जायज़ नहीं है। हाँ, दो चीज़ के ऊपर हसद कर सकते हैं और जायज़। हसद के मतलब उन चीज़ों को हासिल करने और उन चीज़ों के तरफ चलने के लिए कोशिश करने में भाग दौड़ कर सकते हैं। वो क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि ला हसद इल्ला फी इस्नैन, दो चीज़ों में हसद कर सकते हैं। अगर करना चाहें तो वो क्या है? रजुलुन आताहुल्लाहुल कुरान, उस आदमी के ऊपर हसद कर सकते हैं जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान अता फरमाया है। कुरान अता फरमाया है और वो आदमी क्या करता है? उस कुरान को हिफ्ज करने में, उसको याद करने में, आना अल्लैल व आना अन्नहार, दिन रात कोशिशें करता है, दिन रात कोशिशें करता है। किस लिए? माशाल्लाह, फला आदमी कुरान को हिफ्ज किया हुआ है, कुरान को याद किया हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह वो रात रात भर कुरान पढ़ता है, बड़ी अच्छी आवाज़ है माशाल्लाह। हम भी कोशिश करेंगे, हम भी आगे बढ़ेंगे, हम भी कुरान का तालीम हासिल करेंगे, हम भी उस इल्म को हासिल करेंगे। अगर कोई आदमी इसके पीछे पड़ता है तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है। और दूसरा, वो आदमी वरजुलन आताहुल्लाहु माला, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसे आदमी जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने माल अता फरमाया है, माल, वो आदमी क्या करता है कि फहुवा युनफिकुहु अना अल्लैल व अना अन्नहार, वो आदमी क्या करता है? रात में, दिन में अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है। किसमें? बेवाओं पर, यतीमों पर, मुसाफिरों पर, कमज़ोरों पर, कोरोना की वजह से जिन लोगों को तबाह हो गए, उनकी मईशत बर्बाद हो चुके हैं, उन लोगों के ऊपर खर्चा करते हैं जी। किसी को कपड़ा दे देते हैं, अब ठंडी का मौसम है और ठंडी के दिन हैं, बहुत सारे लोग गुरबा मसाकीन के ऊपर अपने माल को खर्च करके क्या करते हैं? गुरबा पर, मसाकीन पर, रोडों पर सो जाने वालों पर, बस स्टैंडों पर सो जाने वालों पर, रेलवे स्टेशनों पर सो जाने वालों पर क्या करते हैं? उसके ऊपर गरम कपड़ा उड़ाते हैं अपने माल को खर्च करके। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अगर कोई आदमी हसद करना चाहे तो इन चीज पर हसद करो कि अल्लाह मुझे वैसी माल अता फरमा ताकि मैं अपने माल को खर्च करके उसके जैसा बन जाऊं, उसके जैसा बन जाऊं, उसकी तरह बन जाऊं, उसके लायक हो जाऊं कि मैं भी लोगों को खाना खिलाऊं, मैं भी लोगों को कपड़ा पहनाऊं, मैं भी लोगों पर खर्च करूं, मैं भी ऐसे मिस्कीनों और मोहताजों के ऊपर खर्च करूं। इस तरीके से अगर कोई आदमी हसद करना चाहे तो आपने फरमाया ला हसद इल्ला फी इस्नैन, ये दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर इंसान आगे बढ़ सकता है और जिसके ऊपर इंसान कोशिश कर सकता है, अपनी एनर्जी को लगा सकता है। लेकिन आदमी इन चीज़ों के ऊपर नहीं करता, खोज में रहता, तलाश में रहता, जुस्तजू में रहता,
फिक्र में रहता। कैसे, क्यों? मेरे भाइयों, हसद एक बहुत बड़ी बीमारी है, इतनी बड़ी बीमारी है लोग इसको पालते हैं, सालों साल तक पालते हैं, हालांकि इसकी जरूरत नहीं। ऐसी हसद अगर इंसान पालने लगे तो मेरे भाइयों, हार्ट की बीमारी भी आ सकती है। इंसान जब हसद से जलता है, हसद उसके दिल में सुलगता है, तो बेचैनी हो जाती है, नफरतें फैलने लगती है, नापसंदीदगी शुरू हो जाती है। जी, नफरत होने लगती है। हसद एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को नफरत में और नापसंदीदगी के ऊपर ले जाके छोड़ देते हैं। अब देखो, एक इंसान किसी इंसान के ऊपर हसद है, एक ही मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे लेकिन उसके सामने खड़े होने की कोशिश नहीं करेगा। नहीं नहीं नहीं, बताइए है कि नहीं? एक ही मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे लेकिन उसके सामने खड़े नहीं होंगे, एक ही जगह रहेंगे, एक दूसरे को सलाम करेंगे, मुसाफा करेंगे, दूसरे से मुसाफा नहीं करेंगे। तो इस तरीके से लोग जो है हसद के इन बीमारियों में मुबतला हो जाते हैं, और उसी तरीके से वो हसद को पालने लगते हैं, यहाँ तक कि वो बहुत गहराई तक जाके पहुँच जाते हैं, बहुत गहराई तक जाके पहुँच जाते हैं और नफरत करने लगते हैं। ऐसी नफरत, उसकी ज़ात से नफरत, उसके घर से नफरत, उसके माल से नफरत, उसकी दीन से नफरत, उसकी सारी चीज़ों में नफरत करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, ये बहुत गलत चीज़ है और बहुत ही संगीन मामला है कि हसद की आग इंसान को घर नहीं, बस्ती नहीं, पूरी की पूरी आबादी जला करके छोड़ देते हैं, खाकस्तर करके छोड़ देते हैं। इसलिए हसद के ताल्लुक से ये कहा गया है कि असल हसद की तारीफ क्या है, हसद कहते किसे हैं। कहा गया है, तमन्नी ज़वालि निअमा अनसाबिहा। क्या कहा गया है? साहिब नेमत को नेमत छिन जाए उसको हसद कहते हैं। एक साहब है, साहब के पास नेमत है, वो नेमत छिन जाए। जी, हसद ऐसी संगीन बीमारी है जो इंसान ये सोचने लगता है कि उसका माल छिन जाए, हमारे पास आ जाए, उसकी दुकान बंद, हमारी दुकान आन चलने लगे। जी, इसी तरीके से हसद इतना खतरनाक है, अल्लाह की कसम उसकी मौत के लिए दुआएं करने लगती हैं कि एक इंसान कब मरेगा, ये इंसान कब मरेगा, नफरत दिलाने लगते हैं, नफरत होने लगती है। जी, और हसद की वजह से इंसान पूरे तौर से इतना ज़्यादा अपने दिमाग को ट्रेंड कर देता है जो उसके पीछे हमेशा उसके दिलो दिमाग में वही घूमने लगते हैं, वही घूमने लगता है। आपको मालूम होगा हसद की वजह से कितना बड़ा नुकसान हुआ। सबसे पहला इंसान जिनके लिए हसद की गई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम। जब उनकी तख्लीक हुई, उनकी पैदाइश हुई, जब दुनिया में वो जन्म लिए, तो सबसे पहले हसद की आग में जो जला वो कौन था? इबलीस ने हसद किया। जी, ऐसा हसद किया इबलीस ने, अल्लाह तबारक व तआला ने क़यामत की सुबह तक मर्दूद उन्हें कहा कि नहीं कहा? क़यामत के सुबह तक वो मर्दूद हैं। जी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नज़र में गिर गया, ख़त्म हुआ कि नहीं? तो हसद की आग देखो, एक दिन दो दिन नहीं, हमेशा के लिए मिट जाते हैं। तो हसद की आग बड़ी ख़तरनाक है। आपको मालूम होगा हसद एक ऐसी डेंजरस और इतना संगीन है, इतना खतरनाक है हसद, कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, सबको मालूम है कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके वाकये को जिक्र फरमाया है,
यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर उनके भाइयों ने ऐसी हसद की ले जाके कुएं में डाल दिया। डाला कि नहीं डाला? क्यों? याकूब अलैहिस्सलाम उनसे मोहब्बत करते थे, उनको चाहते थे, जिसके चाहने की वजह से दिगर बेटों ने हसद करना शुरू कर दिया। कैसे इनको इन नज़र से दूर कर दें, कैसे इनकी इस चाहत को ख़त्म कर दें। अल्लाह अकबर, क्या हुआ? हसद की आग ने यहाँ तक पहुँचा दिया कि उनको कुएं में ले जाके डाल दिया। देखिए हसद की मार कितना ख़तरनाक है, उनको कुएं में ले जा करके डाल दिए और कुएं में उनको जाना पड़ा। किस वजह से? हालांकि याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा था, मेरे बेटे देखो जो चीज़ तुम्हारे साथ हुआ है दूसरे भाइयों को नहीं बतलाना, दूसरे भाइयों के पास उसको बयान नहीं करना। याद रखना मेरे भाइयों, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो दूसरे भाई के पास या दूसरे इंसान के पास जिक्र करने से बचना चाहिए, ताकि वो हसद की आग में अंगार ना बन जाए। जी आप ही की बातों की वजह से हो सकता है आपको नुकसान पड़ जाए और नुकसान में आप गिर जाए। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने ही ले जाकर के आग में इसी तरीके से कुएं में डाल दिया था। कहाँ डाला था? कुएं में डाला था। किस वजह से? इसी हसद की वजह से। तो हसद बड़ी खतरनाक चीज है। हसद आदमी कभी ओहदे के लिए भी करते हैं, ओहदे की वजह से आदमी हसद करना शुरू कर देते हैं और यहां तक पढ़ जाते हैं, यहां तक चले जाते हैं कि अपने सामने वाले या अपने मुखालिफिन की भरपूर हसद करना शुरू कर देते हैं। जी उसका ओहदा खत्म हो जाए और इसी तरीके से उसकी सारी कार्रवाइयां खत्म हो जाए, यहां पर भी हसद करना शुरू करते हैं। बाज दफा क्या होता है, हसद की वजह से क्या करते हैं, ठीक है भाई अब फला मस्जिद में क्या जाएंगे, वो उनसे मेरे बनता नहीं, उनसे मेरी पटरी नहीं खा रही, उनसे मेरे लगाव अच्छी तरीके से नहीं है। हसद मस्जिद बदल दिए, हसद की वजह से देखो कहां तक पहुंच गया, मस्जिद बदल दिए। और किसी इमाम से अगर हसद है, किसी इमाम से जरा भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, वहां पर भी हसद शुरू। कौन वहां पर कौन खुतबा देते हैं? फला आदमी, नहीं जाना है, हसद। कौन नमाज पढ़ाते हैं? फला आदमी, नहीं जाना है। क्यों? हसद। ऐसा होता है जी। तो मेरे भाइयों, बहुत सारे लोग हसद यहां तक भी करते हैं इमामत में, खिताबत में और दिगर चीज़ों में, ओहदों में, सारी चीज़ों में हसद करते हैं। हालांकि इस्लाम ने इन चीज़ों से मना फरमाया, इस्लाम ने इन चीज़ों से मना फरमाया है। हाँ हसद के जगह पर आप रश्क कर सकते हैं, रश्क। अब रश्क किसको कहते हैं मेरे भाइयों? हसद में होता क्या है, एक इंसान यही सोचता है उसका माल छिन जाए, उसकी गाड़ी छिन जाए, उसका घर छिन जाए, उसकी सारी चीज़ें मिट जाए, उसका सारा चीज़ ख़त्म हो जाए। और रश्क में क्या होता है? रश्क, राशीन काफ, रश्क। रश्क में क्या होता है? इंसान यही कहता कि अल्लाह उसके पास माल है, अल्लाह तू मुझे भी अता फरमा, मुझे भी अता फरमा, रश्क करता है। कोई आदमी बड़ा अच्छा खूबसूरत आदमी है, आदमी दुआ करता है, ए अल्लाह वो बड़ा अच्छा इंसान है, बड़ा खूबसूरत है, अल्लाह मुझे भी वैसी बना दे। देखो आदमी मायल हो रहा, रश्क में और हसद में फ़र्क है। और इसी तरीके से रश्क के अंदर क्या होता है, अगर कोई आदमी बहुत बड़ा दीनदार है, मुत्तकी है, परहेजगार है, अल्हम्दुलिल्लाह 5 वक्त की नमाजी है, इंसान यही कहता है अल्लाह वो भी आदमी है, 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, मुझसे नहीं हो पा रहा है, ए अल्लाह मुझे 5 वक्ता नमाजी बना दे, फला आदमी की तरह बना दे। रश्क करता है जी, रश्क करता है, ए अल्लाह फला आदमी के पास घर है, मेरे पास घर नहीं है, ए अल्लाह उसके घर के जैसे मुझे भी अता फरमा दे। लेकिन ये नहीं कहता, ए अल्लाह उसके घर को बर्बाद कर दे, मुझे आबाद कर दे,
उसके कारोबार को बर्बाद कर दे, मुझे आबाद कर दे। नहीं, रश्क में वैसा नहीं होता। उसके साथ साथ दुआ करता है इंसान कि अल्लाह फलां की जैसा, फलां के कारोबार के जैसा, फलां आदमी के जैसा, फलां आदमी के इल्म के जैसा, फलां आदमी के रहन सहन के जैसा, फलां आदमी की जो तौर तरीका है उसके जैसा अल्लाह ताला मुझे भी बना दे, दुआ करता है। तो ऐसी चीज़ जायज़ है और ऐसा करना भी चाहिए। कोई आदमी है माशाल्लाह, बहुत सारे दिन भर में, जिंदगी भर में बहुत सारे अच्छे काम करता है, अपने माल के जरिए से मस्जिद को तामीर करता है, अपने माल के जरिए से क्या करता है, मदारिस को तामीर करता है, अपने माल के जरिए से क्या करता है आदमी, गौरबा मसाकीन के ऊपर खर्च करता है, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर उस तरीके से हैं और सामने वाला ये कहता है अल्लाह मुझे भी वैसी बना दे मेरे मालिक, ताकि मैं भी करूँ, मैं भी वो सवाब कमा लूँ, मैं भी वो चीज़ हासिल कर लूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, ये रश्क है, ये जायज़ है, ऐसा करना चाहिए। लेकिन किसी को ख़त्म करके अपने आप को आबाद करना, किसी को मिटा करके अपने आप को आबाद करना, किसी की दुकान को, किसी के मकान को, किसी के घर को, किसी की बीवी बच्चों को, किसी के बंगले, किसी की कार को बर्बाद करके अपने आप को आबाद करना, याद रखना क़यामत की सुबह हो जाती वो इंसान कभी आबाद नहीं हो सकता। देखिए, किसी हुक्मा ने, हकीम जो होते हैं ना, अदबा, बड़े माहिर आदमी, किसी माहिर आदमी ने कहा है जो तीन चीज़ें अगर किसी आदमी के पास हो, तीन चीज़ें किसी आदमी के पास हो तो ज़िंदगी में कभी भी चैन, सुकून, राहत और इत्मीनान उसको हासिल नहीं होगी। सलासतुन, कहा तीन चीज़ें, सलासतुन, तीन चीज़ें ऐसी हैं अगर किसी आदमी के पास हो, ला आयशा, कभी ऐश की ज़िंदगी पा ही नहीं सकता वो आदमी। क्या मिलेगा उसको? डिप्रेशन, टेंशन, उलझन, हरारत, दिन भर में मुख्तलिफ किस्म की पेचीदगियाँ, कभी उसको चैन हासिल नहीं हो सकती, चैन सुकून नहीं मिल सकता उसको। तीन चीज़ें याद रखिए, एक हिक्द, दूसरा हसद, और इसी तरीके से तीसरा, तीसरा भी इसी तरीके से है, बुग्ज। तो गोया के एक आदमी के पास अगर ऐसी चीज़ें हों, हिक, आदमी क्या करता है, दिल ही दिल में बुग्ज लेके फिरता, बुग्ज, बुग्ज, आदमी बगावत के ऊपर, सीना में, जिसको बोलते हैं ना, सीना में कीना, सीना में कीना है वो इंसान, कभी भी साफ सफाई वाला हो ही नहीं सकता। इसलिए मेरे भाइयों, सीना में कीना नहीं होना चाहिए, सीना में कीना नहीं होना चाहिए जी। और इसी तरीके से और एक चीज क्या है, हसद, हसद, जैसा कि अभी आपने सुना, हसद, आदमी जलन, कुढ़न, जलापा जिसको बोलते हैं, या जलीसी जिसको बोलते हैं, तो अगर ये चीज़ें किसी आदमी के अंदर हो, किसी भी इंसान के अंदर हो ये चीज़, तो अल्लाह की कसम वो इंसान कभी भी चैन, सुकून, इत्मीनान कभी भी उसको नसीब नहीं हो सकते। बताइए, इंसान को चाहिए गौर करना चाहिए, हम खुद खाते हैं घर का, खुद कमाते हैं, अपनी मेहनत और अपनी एनर्जी लगाते हैं, और इसी तरीके से हम दूसरों के बारे में सोच सोच करके अपने दिमाग को खोखला कर रहे हैं, अपने ईमान को खोखला कर रहे हैं, और इसी तरीके से हसद की आग में एक दिन नहीं, बार बार जलते हैं। मेरे भाइयों, ये चीज़ सही नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया है कि वला ततमन्नो मा फज़लल्लाह बाज़हुम मा फज़लल्लाह बिही बाज़कुम अला बाज़, कि तुम उस चीज़ की तमन्ना मत करो, उस चीज़ की तमन्ना मत करो जो अल्लाह तबारक व ताला ने बाज लोगों में से बाज को अता फरमा दिया है, तुम उसकी तमन्ना मत करो, तुम उसकी तमन्ना करो जो तुम्हारी मुकद्दर में है, तुम्हारे किस्मत में है, तुम्हारे मुकद्दर, तुम्हारी किस्मत में उसकी तुम तमन्ना करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मक तसबू
मर्द हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके मुकद्दर में भी रखा है, उसकी किस्मत में भी रखा है। वलिर्रिजाले नसीबुम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कि मर्द हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी किस्मत में रखा है, और कहा औरतें भी हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसकी भी किस्मत में रखा है, उसकी भी किस्मत में है। तो हर एक की किस्मत है, हर एक की मुकद्दर है जो अल्लाह तबारक व तआला ने कायम कर दिया। हर आदमी की मुकद्दर को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कायम कर दिया है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि तुम सवाल करो अल्लाह रब्बुल आलमीन की फजल का, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल का सवाल करो, अल्लाह तबारक व तआला की फजल की मतलाशी बनो तुम। इसलिए इसकी हसद, उसकी हसद करने के अलावा तुम क्या करो, अल्लाह तबारक व तआला से सवाल करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास तुम सवाली बनो, ये तुम्हारे लिए जायज़ है, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों और ख़वातीन, मेरे अजीज़ बच्चों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी है, उस हदीस के अंदर क्या बयान फरमाया है, आइए देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ला तहसदु, तुम हसद ना करो, हसद मत करो, हसद नहीं कर सकते हैं, हसद करना सही नहीं है। वला तबागजू, और तुम बुग्ज भी मत करो, बगावत, किसी के खिलाफ में बगावत, किसी की वजह से बगावत नहीं। वला तबागजू, बुग्ज नहीं करना है, बुग्ज कीना कपट, जैसे कि मैंने बताया ना सीना में कीना होता है। अरे भाई, चार साल के बाद, पाँच साल के बाद, दसियों साल के बाद इंसान क्या करता है, अरे हाँ इसने मेरे साथ ऐसा किया था, गोया कि इतने सालों से पाल रहा था, इतने सालों से पाल रहा था, इतने सालों के बाद वो कीना सामने लाया और निकाला। अल्लाह के नबी ने फरमाया है वला तबागज़ू, तुम इस तरीके से कीना कपट वाला काम मत करो, नहीं करना है, बुग्ज़ नहीं करना है, बुग्ज़ अनाक, नफ़रतें नहीं करना है। भाई, हम और आप आए हैं इंसानियत को फैलाने के वास्ते, रहमत को बांटने के वास्ते आए हैं, इंसानियत को आम करने के वास्ते आए हैं। अभी देखो आप, एक आदमी किसी की दुकान है, उसकी दुकान के बाजू में लग गए, अब उसकी दुकान को ख़त्म करने के लिए वो लग जाता है, हाथ धो के पीछे पड़ जाता है, यहाँ तक के कारोबार में भी क्या करता है, गिरा के बेचना शुरू कर देता है ताकि चार दिन में लेवल हो जाए। होता कि नहीं होता ऐसा, कितने मरतबा ऐसा हुआ, मुल्क के साथ, शहर के साथ, आदमी के साथ, घरों के साथ ऐसा होता है, नीचे गिरा देते हैं। मेरे भाइयों, ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते। वला तजस्सुसू, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जासूसी भी मत करो, जासूसी। देखो आदमी क्या करते हैं, पूरे दिन भर के रिकॉर्ड उसको चाहिए, दिन भर के रिकॉर्ड उसको चाहिए, हिंदुस्तान में क्या हुआ, दूसरे ममालिक में क्या हुआ, अपने शहर में क्या हुआ, अपने जो है इसी तरीके से स्टेट में क्या हुआ। अरे भाई, पूरी दुनिया की खबर रखते हैं, घर में क्या हुआ कोई खबर नहीं, घर में क्या हो रहा कोई पता नहीं, अपने साथ क्या हो रहा कोई पता नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया वला तजस्सुसू, जासूसी मत करो, जासूसी नहीं कर सकते। जासूसी के मतलब क्या होता, इधर की बात उधर कर देना, वहां की बात यहां कर देना, यहां की बात ले जाके वहां लगा देना, जासूसी। जी तो जासूसी इस्लाम के अंदर सही नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया वला तजस्सुसू, तुम जासूसी मत करो, नहीं कर सकते जासूसी। वला तहस्सुसू, वला तहस्सुसू, बड़ी अजीम बात है ये। जी कहा कि तुम किसी के पीछे पड़ करके चुपके चुपके किसी के ऊपर कान लगाते मत फिरो, कान लगाते मत फिरो। अभी देखो, कोई आदमी आए यहां से चले जाने के बाद फौरन आपको पूछेगा क्या हुआ था, क्या हुआ,
अब उसको बताओ, पूरी बात उसको बताना है। मेरे भाइयों, ये चीज आपको नहीं दिया अल्लाह तबारक व तआला ने। वला तहससु, ऐसे चुपके चुपके और एक कान से दूसरे कान करने वाली बात, ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना। लेकिन आज होता है, चल रहा है, मार्केट में बड़ा गर्म है। जासूसी करना, हसद करना, बुग्ज करना, तजस्सुस करना, काना छुपी और कान एक कान से दूसरे कान में डालते रहना, ये मार्केट में चल रहा। मेरे भाइयों, ये काम नहीं करने का। इसे नफरतें फैलती हैं, इसे हसद और अनाद की आगें सुलगती हैं माशरे के अंदर, समाज के अंदर। और पांचवी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, वला तनाजशु। वला तनाजशु मतलब क्या होता है? मीनिंग, किसी भी कारोबार में आगे बढ़कर के तुम बोली मत लगाओ। एक आदमी कारोबार कर रहा है, कोई आदमी कोई चीज बेच रहा है, तो बेचने वाला जब तक वहां से हट नहीं जाएगा तब तक जाके आप बोली नहीं लगा सकते। जी, एक आदमी कोई सामान खरीद रहा है या बेच रहा है, कोई आदमी, आप गए 100 रुपए का सामान का बोली आपने, ठीक है मेरे तरफ से 150 रुपए। अगर कोई आदमी घर बेचता है, चलो भाई 50 लाख का घर है वो, आप चले गए, क्या है, चलिए मैं 50 पर 5 लाख देने के लिए रेडी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के नहीं, उस जमाने ही में इस तरीके से बोली लगाने से मना फरमा दिया। वला तनाजशु, नहीं कर सकते ऐसा, हसद भी नहीं कर सकते, बुग्ज नहीं कर सकते, तजस्सुस नहीं कर सकते, तहस्सुस नहीं कर सकते, तनाजुश नहीं कर सकते। ये इस्लाम के अंदर ममनू है, मना। अगर ऐसे प्लेटफॉर्म अगर बना ले इंसान, तो अल्हम्दुलिल्लाह सब कोई आपस में भाई भाई बनेंगे। और है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, कूनू इबादल्लाह इख्वाना, तुम सब के सब आपस में भाई भाई हो। भाई भाई रहने के बुनियाद पर यह काम तुम नहीं कर सकते और नहीं करना है। मेरे भाइयों, मेरे साथियों, गोया के ये हदीस हमें ये बात बता रही है, ये हदीस हमें ये पैगाम दे रही है कि कोई भी इंसान हसद नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसद करने से मना फरमाया। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है हसद के ताल्लुक से कि दब्बा इलैकुम दाउल उमम, कि तुम्हारे ऊपर या तुम्हारे पास पहले की कौमों की जैसे या पहले की कौमों की फितरत की जैसे तुम्हारे पास वो फितरत बाकी है या रहेगी, आपने फरमाया है। और वो चीज़ क्या है? अल हसद वल बगदा, हसद और कीना कपट। अल्लाह के नबी ने फरमाया, दो चीज़ें मेरी उम्मत के ऊपर जारी है, बाकी रहेगी, है हसद। मेरे भाइयों, हसद से आदमी क्या क्या नहीं कर गुजरता है, क्या क्या नहीं कर गुजरता है? आपको बताऊं मैं, इसी हसद के बुनियाद पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे कि नहीं? दो बेटे थे, एक का नाम था हाबील और एक का नाम था काबील। किस वजह से भाई ने अपने भाई को कत्ल किया? दोनों भाइयों ने अल्लाह के दर में कुर्बानी पेश किया, एक भाई की कुर्बानी कबूल हो गई, दूसरे भाई की कुर्बानी रिजेक्ट। हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई, काबील की कुर्बानी को अल्लाह तबारक व तआला ने रिजेक्ट कर दिया। जैसे रिजेक्ट कर दिया, काबील ने ये कसम खा लिया, लअक्तुलन्ना का, मैं तुझे जरूर बजरूर कत्ल कर दूंगा। हसद, तो दीन के कामों में भी हसद होता है, पता है आपको? काबिल ने अच्छा काम किया था ना, नेक काम किया, दूसरे भाई को हसद करने की जरूरत क्या थी? तुम्हारा कबूल कर लिया, मेरा कबूल नहीं हुआ, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। इन्होंने क्या कहा? इन्नमा यतकब्बलुल्लाह मिनल मुत्तकीन, अल्लाह तबारक व ताला मुत्तकियों ही की कबूल फरमाता है, परहेजगारों ही की कबूल फरमाता है। और इस्लाम के अंदर नहीं बल्कि दुनियाई इंसानियत में
یہ بات عام ہو گئی کہ آدم کے ایک بیٹے قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا حسد کی بنیاد پر. حسد کی بنیاد پر قابیل نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا. کیا ہوا؟ حسد کی آگ اتنی خطرناک ہے کہ قتل تک پہنچ جاتے ہیں. جی میرے بھائیو، حسد پتہ ہے آپ کو، یہودیوں نے حسد کرنا یہ یہودیوں کی علامت ہے. سمجھ رہے ہیں؟ حسد کرنا کیا ہے؟ یہ یہودیوں کی علامت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تبارک و تعالی نے اولاد اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے محمد رسول اللہ پر جب اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی نبوت کو عطا فرمایا تو کیا ہوا؟ ان یہودیوں نے حسد کرنا شروع کر دیا کہ ان کو نبوت ملی، یہی ملت ہے. تو حسد اس طریقے سے ہوتے ہیں. کبھی کوئی آدمی، جو عام آدمی کو کوئی عہدہ، کوئی منصب یا کوئی چیز مل جاتی ہے نا، تو سامنے والے حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہودیوں کی یہی حسد تھی. اور یہودیوں کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ مسلمانوں پر وہ حسد کرتے ہیں دو چیزوں پر خاص طور سے. یہودیوں کو دو چیزوں پر حسد ہے. کن کن چیزوں پر؟ ایک تو میرے بھائیو، یہ جب آمین کہتے ہیں نا، آمین کے اوپر حسد ہے. جب آدمی آمین کہتا ہے تو آمین کے اوپر حسد ہے. اور اسی طریقے سے جب وہ سلام کرتے ہیں تو سلام کے اوپر بھی حسد ہے یہودیوں کو. تو گویا کہ آپ کو پتا ہوگا، جو آدمی کسی کے ساتھ جب حسد کرتے ہیں تو اس کا سلام بھی رک جاتا ہے. سلام رکنے کی وجہ کیا ہے پتا ہے آپ کو؟ حسد. سلام رک جاتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، افشوا السلام بینکم. سب سے بہترین چیز ختم کرنے کے لیے یا اسی طریقے سے معاشرے کو پرامن بنانے کے لیے سلام ہے. جب آدمی سلام کو روک دیا تو سمجھے اس کے دل میں حسد ہے، اور حسد کی وجہ سے سلام بھی اس نے روک دیا ہے. تو اس لیے حسد ایک ایسی آگ ہے جو انسان کو معاشرے سے، قوم سے، بھائیوں سے، برادری سے، بچوں سے، اور اسی طریقے سے اپنے سامنے کے لوگوں سے دور کر کے چھوڑ دیتے ہیں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اس طریقے سے آپ کو یاد ہوگا کہ ایک انسان لوگوں سے حسد کرنا شروع کرتے ہیں. حالانکہ آئیے میں ایک بڑی اہم حدیث بیان کر دیتا ہوں. مسند احمد کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے بارے میں بیان فرمایا تھا، یا ایک آدمی کے بارے میں تین مرتبہ کہا وہ جنتی ہے. غور سے سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی کے بارے میں کہ وہ جنتی ہے، اور تین مرتبہ کہا. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ جب یہ بات سنا، سننے کے بعد وہ پیچھے پڑ گئے کہ آخر وہ کون سا کام کرتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جنتی ہے. کون سا کام کرتا ہے وہ؟ سمجھ رہے نا؟ وہ کون سا کام کرتا ہے جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ جنتی ہے؟ پیچھے لگ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ صحابی جاتے ہیں ان کے گھر کو، مہمان بنتے ہیں، تین دن تک رہتے ہیں. کتنے دن تک؟ تین دن تک مہمان رہتے ہیں. ابھی نہیں بتاؤ. جانے کے بعد دیکھتے ہیں رات میں بیچارے اٹھتے ہیں، اور جب کروٹ بدلتے ہیں تو اللہ کا نام لیتے ہیں، اللہ اکبر یا سبحان اللہ، جو بھی جملے ہیں. کروٹ بدلتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں. وہ اٹھ اٹھ کے دیکھتے بھی ہیں کہ آخر یہ کون سا کام کرتا ہے. دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تین مرتبہ یہ جنتی ہے، کون سا کام کرتا ہے یہ؟ سوچئے ذرا. ایک رات ہو گئے، دیکھا کچھ بھی عمل نہیں کیا. رات میں کوئی عمل خاص نہیں تھا، فجر میں اٹھے، وضو کرے، نماز پڑھ لیے، ختم. اس دن کی رات ختم ہو گئی. دوسرے دن بھی دیکھا کہ آخر یہ کون سا کام کرتا ہے. دیکھیں، اس دن بھی، دوسرے دن رات میں بھی ویسے کیا. وہ اٹھے، رات میں پلٹی لیتے ہیں، کروٹیں بدلتے ہیں، کروٹیں بدل رہے ہیں.
अल्लाह का नाम लेते हुए सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर करते हुए करवटें बदलते हैं, उस दिन भी रात में कोई नमाज नहीं पढ़े। चलो भाई एक आदमी है कि रात रात भर तहज्जुद पढ़ते हैं क्या, या रात रात भर कोई अच्छे नेक और बड़े से बड़े अहम काम करते होंगे क्या, इस वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नती कहा है। अरे रसूल की जुबान से जन्नती बोल देना कितनी बड़ी बात है, सोचने वाली बात है कि रसूल की जुबान से जन्नती किसी को बोलना, जन्नती किसी को कहना, ये कोई मामूली बात है। अल्लाहु अकबर। दूसरे दिन भी रात में देखा कोई अमल नहीं, फजर के वक्त हुए नमाज पढ़ लिए, रात हो गई खत्म। ये सोच में पड़ गए आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जन्नती कहा है, ये तो देखा कि पहली रात में भी कोई खास अमल नहीं किया, दूसरी रात में भी देखा तो कोई खास अमल नहीं किया। चलो भाई रातों में उठ उठ के कोई जो बड़ी इबादत करते होंगे और तहज्जुद गुजार बन बैठे होंगे इसलिए कहे होंगे। अच्छा चलो देखते हैं तीसरी रात, तीसरी रात में देखा तो उसी तरीके से सो गए। सो जाने के बाद रात में भी वैसे पलटियां ले रहे हैं, करवटें बदल रहे हैं, कुछ भी नहीं, कोई खास अमल नहीं किया। तीसरी रात जब हो गई और जब ये आदमी कुछ अपने पलट करके वापस आने का प्लान बना लिया तो इन्होंने पूछा, इन्होंने कहा कि भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था आपके बारे में तीन मर्तबा कि वो जन्नती हैं, तो मेरे दिल में ख्याल आया था आखिर कि वो कौन सा अमल करता है, कौन सा काम करता है जो जन्नती बोल दिए। असल में आपके घर में मेहमान बनने के लिए नहीं आया था, मैं आपके घर में आपके आमाल को देखने आया था कि कौन सा अमल करता है जिसके बुनियाद पर जन्नती कहा गया। अल्लाहु अकबर। तो कहा देखो मैं तो कोई खास अमल करता नहीं, जो देख लिया आप बस यही चीजें हैं, लेकिन अल्लाह की कसम मैं अपने दिल में किसी के लिए कीना और किसी के लिए मैं हसद नहीं रखता। अगर वो चीज आ जाती है फौरन उसको मैं निकाल के फेंक देता उसको। मैं किसी भाई के लिए हसद और कीना, मेरे सीने में कीना नहीं है। तो मेरे भाइयों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से ये पता चला कि जो आदमी सीना, जिसका सीना कीना से पाक है, जिसका पूरा दिलो दिमाग हसद और बुग्ज और अनाद से पाक है, अल्हम्दुलिल्लाह नबी की जुबान से ये अल्फाज है कि वो जन्नती है। और आदमी वो तो ज्यादा कुछ अमल भी नहीं कर रहा। हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह उन्होंने कहा यही वो चीज है जो मुझसे नहीं हो सक पा रहा है। क्या कहा? यही वो चीज है जो तुम्हारे पास है, वो चीज मुझसे नहीं हो पा रही है। इसलिए मेरे भाइयों सीने को कीना से पाक रखना चाहिए, हसद से बुग्ज से अनाद से पाक रहना चाहिए, वरना याद रखिए ये सब चीजें हलाकत में पहुंचाने वाली चीज, हलाकत में पहुंचाने वाली चीज है, हलाकत में जाने वाली चीज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैं ये नहीं कहता कि तुम्हारे सिर मुड़े जाएं, लेकिन मैं ये कहता कि यकीनन इसकी वजह से तुम्हारा दीन खत्म हो जाए, तुम्हारे दीन का सफाया हो जाए, दीन का सफाया हो जाता है, दीन साफ हो जाया करता है। इसलिए मेरे भाइयों सीने को कीने से पाक रखो, हसद बुग्ज अनाद ये चीजें जला देने वाली हैं, आग से भी खतरनाक हैं, बड़ा भयानक हैं, बड़ा मुहलिक हैं, और ये चीज लोगों में आबादी में दूर दूर तक इसके नुकसान और इसकी जो है हलाकत पहुंच जाती है। इसलिए इन चीज़ों से पाक रहना चाहिए और इन चीज़ों से बचना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला की दीन में इन चीज़ों की कोई जगह नहीं है कि किसी के लिए आप
कीना कपट करें, बुग्ज़ अनाद पैदा करें, किसी के लिए आप नफ़रतें अपने दिल के अंदर पालें, किसी के लिए आप अपने सीना में कीना बैठाएं, ये चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की इस दीन में नहीं है। ये हलाकत है, बर्बादी है और तबाही तक पहुँचने वाली चीज़ें हैं। ये चंद बातें थी जिसको मैंने आप लोगों के बीच में रखा और आप लोगों के सामने मैंने पेश की। मैं अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करता हूँ कि बारे इलाह मौला करीम पाक परवरदिगार हमें और आपको हसद, कीना, बुग्ज़, अनाद जैसी बीमारियों से हम सब की सीनों को अल्लाह तबारक व तआला पाक फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे माशरे के अंदर जितने भी इस तरीके से बीमारियां हैं हसद और बुग्ज़ अनाद की, अल्लाह उससे परहेज़ करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे भाइयों को, हमारे बहनों को, हमारे बच्चों को, सबको ऐसी मुहलिक और हलाकत में पड़ने वाली बीमारियों से अल्लाह तबारक व तआला बचने की तौफीक नसीब अता फरमा। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।